गाइस ये हमारे बेसर का मेन बोर्ड है और इसकी जो मेन वायर थी वो ख़राब थी। हमने इसकी मेन वायर को पावर आउट करवाया, नीचे से इन करवाई है, ऊपर से आउट करवाई है। अब हमने इन दोनों पॉइंट पर इनकी सोल्डिंग करनी है और सोल्डिंग करने के बाद हमने इसके ऊपर टेप को अप्लाई करवा देना है। गाइस सोल्डिंग हो चुकी है, अब हम इसके ऊपर टेप को अप्लाई करवाएंगे। गाइस टेप का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। गाइस जो इसका मेन बोर्ड था इसके ऊपर पहले से बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कोई और कर चुका था और जो इसका इनपुट और आउटपुट सेक्शन था वो कम्प्लीटली डैमेज था। तो हमने यहाँ पर कुछ जंपर्स को अप्लाई करवाया है। एक हमारा ये जंपर है, एक हमारा ये जो सा जंपर है और एक हमने इस जंपर को अप्लाई करवाया ताकि जो करंट का फ्लो है वो स्टेबल हो जाए और हमारा जो सर्किट है वो अगेन अपनी वर्किंग कंडीशन में आ जाए। हमारा ये बोर्ड भी कम्प्लीटली रेडी हो चुका है और जो हमारा बेसर था हमने बेसर को भी ठीक कर लिया और अब हम इसको बॉक्स के अंदर फिट कर लेते हैं। गाइस हमने बेसर को कैबिनेट के अंदर सेट कर दिया और अब हम इसके स्क्रूज को टाइट कर देंगे। गाइज हमने बेसर को कैबिनेट के अंदर फिट कर दिया है। गाइज अब हम इसके जो कनेक्शंस आ रहे हैं हम उसको मेन बोर्ड के अंदर लगा देंगे कि जो जो कनेक्शन जहां जहां पे प्लेस होगा। ये हमारा सबवूफर की वायर है, इसको हम सबवूफर की पोर्ट के अंदर कनेक्ट कर देंगे। ये हमारी इनपुट है जो वहां से आ रही है मेन बोर्ड में। ये बोर्ड की इनपुट हो गई। ये हमारी पावर है जो आगे MP3 किट को स्टार्ट करवाती है। और अब हम मेन बस बार को लगा देते हैं। कंपनी ने वायर्स बहुत ही छोटी रखी हैं। गाइज हमने सारे पोर्ट्स को कनेक्ट कर दिया है और अब हम इसके जो बैक कैबिनेट है इसको बंद कर देते हैं। गाइज अब हम वॉल्यूम बटन्स को चेंज करेंगे। दो हम चेंज कर चुकी हैं, ये हम आपके सामने लाइव चेंज करेंगे। सबसे पहले हमें जो ऊपर सोल्डिंग है .1, .2, .3 इनको रिमूव करना होगा। ये वायर इजीली उतर रही हैं क्योंकि जंपर जोन से हैं वो यूज हुए थे। 3 पॉइंट्स हमने रिमूव कर लिए हैं। जो बाकी के हैं पॉइंट्स अब हम उनको रिमूव करेंगे। गाइज हमारा जो वॉल्यूम है वो बाहर आ चुका है और अब हम इसको चेंज करेंगे। गाइज ये हमारा न्यू वॉल्यूम है। सबसे पहले हम इन पॉइंट्स को क्लियर करवा लेंगे। पॉइंट्स को क्लियर करवाने के बाद हमने जो बैक 3 हैं लेग्स उनको बेंड कर देना है और बेंड करने के बाद हम इसको इस तरह से इंसर्ट करवाएंगे। हमारे जो वॉल्यूम की लेग्स हैं वो सेट हो चुकी हैं और अब वो बैक साइड से बाहर आ गई हैं और अब हम यहाँ पर इनकी सोल्डिंग कर देंगे। 3 लेग्स को हमने सोल्ड कर दिया। जो 3 है ये जंपर्स हैं और अब हम जंपर्स को इन पिंस के साथ सोल्ड करेंगे। गाइस हमारी सोल्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। जिस तरह हमने इसकी सोल्डिंग की है इसी तरह हमने बाकी दोनों पॉइंट्स की भी सोल्डिंग की है और अब हम इस बोर्ड को भी वूफर के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। और अब हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं कि हमारा जो बॉक्स है वो वर्किंग कंडीशन में आया है या नहीं आया। गाइज हमने वॉल्यूम के बटन्स को इंस्टॉल किया तो हमारा बेसर कम्प्लीटली रेडी हो चुका है और हमने इनपुट पॉइंट पर एक प्रोब को लगाया है और अब हम सॉन्ग को प्ले करने लगे हैं।
गाइस आप देख सकते हैं हमारा बेसर कम्प्लीटली वर्किंग कंडीशन में आ चुका है। गाइस अब हम साइड स्पीकर्स को टेस्ट कर लेते हैं। अब हम एक स्पीकर को आउटपुट के पॉइंट 1 पे लगा देते हैं। अब हम स्पीकर को लेफ्ट वाले पोर्ट पे लगा लेते हैं। गाइस हम स्पीकर को अब लेफ्ट पोर्ट पे हम लगाने लगे हैं। गाइस इसका बेसर भी प्रॉपर्ली काम कर रहा है, इसके जो ट्विटर्स हैं दोनों प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं। गाइज अब हम नेक्स्ट वीडियो में इस सिस्टम के अंदर ब्लूटूथ किट को इंस्टॉल करेंगे। आई होप गाइज आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो का लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।